fashion.co.uk. Fashion World, life made more. फ्रेंड्स, वेलकम टू माय फैशन वर्ल्ड। आज हम आपको फ्लिपकार्ट से एक गाउन बाई किया है, उसका रिव्यू देने वाले हैं। तो चलिए ओपन करके देखते हैं ये हमको कैसा मिला। फिर स्टार्ट करते हैं। ये गाउन है ऑरेंज कलर का, बहुत ही खूबसूरत गाउन है। हम इसको ओपन करके दिखाते हैं। बहुत ही सुंदर है। ये हमको 2 दिन पहले ही मिला है, तो हम आपके साथ इसका रिव्यू शेयर करते हैं। ये देखिए, बहुत ही प्यारा गाउन है ये देखिए। तो फर्स्ट चलिए हम इसके ऊपर साइड का बात करते हैं। ये जो है ऊपर फ्लोरल प्रिंट बना है और इसका जो फैब्रिक है और ये है आर्ट सिल्क है, वो काफ़ी सुंदर लग रहा है, शाइन करता हुआ है। और इसका जो ये नेक है ये चाइनीज़ नेक है और इसके ऊपर में भी नीचे को सेंटून का लाइनिंग लगा हुआ है, तो काफ़ी अच्छा है। और ये स्लीवलेस है, यहाँ पे देखिए ये स्लीवलेस है। और यहाँ पर ये देखिए मिरर टाइप का ये गोटा पट्टी लगा है, जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब इसके बॉटम की ओर चलते हैं। ये है इसका बॉटम, बहुत ही खूबसूरत है। पार्टी वियर ये गाउन है जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये पूरा नीचे ऑरेंज कलर है और बहुत ही सॉफ्ट जॉर्जेट है, बहुत प्यारा जॉर्जेट है ये। और इसके अंदर भी ये टेरिकॉट का ये लाइनिंग लगा है, जो बहुत ही अच्छा है। किसी प्रकार का कोई इरिटेशन नहीं इस गाउन को पहनने में। और ये देखिए नीचे को ये है पीको किया हुआ है, जो बहुत अच्छे से फ्री ला रहा है। फ्लेयर इसका करीब 3-3.5 मीटर होगा, जो एक गाउन के लिए काफ़ी सफिशिएंट है, बहुत ही अच्छा है। फ्रेंड्स, अब हम इसके बैक साइड के बारे में आपको बताते हैं। इसका बैक साइड कैसा है, तो जैसा फ्रंट है सेम ऐसे ही बैक साइड में भी फ्लोरल प्रिंट है, सेम क्लॉथ है और सब कुछ सेम है। यहाँ पे गले की डिज़ाइन काफ़ी यूनिक लग रही है मुझे, जो बहुत ही अच्छा लगा है। ये देखिए ओपन और ऐसे बंद भी कर सकते हैं, दोनों साइड ये बटन लगा है। और यहाँ पर भी ये मिरर टाइप का लेस लगा है, जो काफ़ी सुंदर लग रहा है, ये जो कमर पे आएगा। और फिर यहाँ से इसके बाद नीचे को पूरा फ्रिल लेते हुए हैं। और ये पार्टी वियर बहुत ही खूबसूरत गाउन है। और फ्रेंड्स, इसके बारे में एक है कि ये फ्री साइज में आता है, जो सबको आराम से, मुझे तो लगता है ये डबल एक्सेल तक को भी एकदम फिट होने वाला है। और अब हम इसकी प्राइस की बात करते हैं, जो हमको फ्लिपकार्ट से हमने लिया है 659 में पड़ा है। तो इसकी प्राइस कम ज़्यादा हो सकती है। आप इसका लिंक हमने नीचे को दे दिया, आप फ्लिपकार्ट पे जाके चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आपको एक बार वियर करके दिखाते हैं कि ये गाउन कैसा लगता है। और एक चीज़ और हम शुरू में बताना चाहते थे, ये साइड से सेमी स्टिच था, ये ओपन था। हम स्टिच घर पे ही करते हैं, तो हमने ये साइड से स्टिच कर लिया है। तो अब हम इसको आपको वियर करके दिखाते हैं, ये गाउन आपको कैसा लगा। ये गाउन का रिव्यू आपको बहुत अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा शेयर करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय।